माइलेज तो कम आ रही है, बस गति तो एकदम ठीक है। लेकिन गुड न्यूज ये है कि माइलेज बढ़ाने के लिए किसी मॉडिफिकेशन की जरूरत नहीं है, बस कुछ सिंपल चीजों का ध्यान रखो, माइलेज वैसी ही चकाचक हो जाएगी। सबसे पहला रूल है थ्रॉटल को कंट्रोल करो और स्मूथ एक्सेलरेशन मतलब कम फ्यूल वेस्ट। दूसरा है कि गियर का सही यूज करो, हर गियर में लो आरपीएम पर राइड करना माइलेज का सबसे सिंपल हैक है। तीसरा है टायर प्रेशर चेक करो, कम हवा मतलब ज्यादा ड्रैग और ज्यादा फ्यूल बर्न। चौथा है अननेसेसरी वेट हटाओ और पांचवा है राइडिंग स्पीड, क्योंकि राइडिंग स्पीड बहुत मैटर करती है। अगर बात करें तो 40 से 50 किलोमीटर स्कूटर के लिए और 60 से 70 kmph की स्पीड पर बाइक सबसे ज्यादा एफिशिएंट होती है। और सबसे इम्पोर्टेंट है राइडिंग हैबिट, अगर राइड स्मूथ है माइलेज ऑटोमेटिकली बेटर होगा। तो देखा ना कैसे बिना पैसा खर्च किए आप अपनी स्कूटर या बाइक से ज्यादा माइलेज निकाल सकते हो। तो ये टिप्स पसंद आई हो तो जरूर बताना हमें कमेंट में, और ऐसी और वीडियो सीखनी है तो उसके लिए फॉलो कर लो बाइक जंक्शन।